टेंथ वालों को सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है क्योंकि अभी उन्हें फिर फरवरी में उन्हें टेंथ का एग्जामिनेशन देना है, सिलेबस का प्रॉब्लम्स हो रही है। तो रेसिडेंशियल डीएपीएस स्कूल्स ने आप सभी छात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन एजुकेशन की व्यवस्था की है। सो गुड मॉर्निंग क्लास 10, अगेन वार्म वेलकम टू यू एट द रेसिडेंशियल डीएपीएस ऑनलाइन क्लासेस एंड हियर आई हैव गिवन द यूट्यूब लिंक डीएपीएस स्कूल स्पेस पूर्णिया। सो टुडे आई गोना स्टार्ट द केमिस्ट्री सेक्शंस यूनिट 1 and it is chemical reactions and chemical equations. So now, dear student, already in the previous classes or earlier classes in class 8, class 7, we might have got the some introduction or the some test of the how exactly, what exactly chemical reactions mean. Means, let me just give you the definition of the chemical reactions at first. The chemical process in which new substances with new properties are formed are called chemical reactions. मतलब ऐसा process, ऐसा chemical process जिसमें कुछ substance chemical reactions होते हैं और नया substance with the नया properties formed होते हैं, तो it involves chemical changes. मतलब chemical reactions में chemical changes होते हैं। इससे पहले हम लोग पढ़े होंगे physical changes and the chemical changes in class 8. The changes in which new substances with new properties are formed, such changes are said to be chemical changes. और यहाँ पे एक example मैंने show किया है, I have shown here one example for you in a symbolic form. When substance A react with the substance B, जब substance A और B में chemical reactions होते हैं, तो नया, बिल्कुल नया substances C and D are formed. Here I've shown as a symbol, as a product, मतलब ये अलग है, C और D, A और B से आपका बिल्कुल आपका अलग है, distinct है, so they are known as the product. Now this has the next properties, next features, rather than the earlier A and B. और जो reaction में part लेते हैं, dear friend, those substances which take part in chemical reactions are said to be reactants. तो यहां पे A और B है आपका reactants and C and D are known as products. Got the point? Means after the chemical reactions we get the new products, और इसको हम लोग बोलते हैं simply products. तो यहां पे definition है what are reactants. The substances which undergo chemical reactions are called reactants. मतलब ऐसा substances जिसमें chemical reactions होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं reactants. And here new next topic is what are products. तो product को कैसे define करना है, the new substances. New substances इसलिए लिखा गया क्योंकि chemical reaction होने के बाद नया, बिल्कुल नया substance बनता है, so the new substances which are formed after chemical reactions in the chemical process or the chemical bonding are called products. In example, means example 1 में हम लोग देख सकते हैं यहां पे A और B, A and B are reactants. A और B को हम लोग reactants बोलेंगे, and whereas C and D are known as products. Dear friends, A और B आपका क्या है, reactants है, and C and D क्या है, products, जो नया चीज बना है reactions होने के बाद. आप और example यहां पे दिखा दूं मैं, more examples of the chemical reactions you might have seen our daily life. Photosynthesis एक prominent reaction है to run the whole ecosystem. Green plant, early green plant means autotrophs, producer of the ecosystem, जो photosynthesis करने able है. इसमें क्या होता है, means early green plants take the carbon dioxide from the atmosphere and take the water molecules from their roots by the absorption process
एंड दे हैव द रिएक्शन इन द प्रेजेंस ऑफ द सनलाइट. सनलाइट के वजह से रिएक्शन होता है CO2 और वाटर में, उससे ग्लूकोज बनता है. ग्लूकोज ही आपका फूड है फॉर द होल इकोसिस्टम एंड अलोंग विद द ऑक्सीजन रिलीज करता है जो हम लोग लेते हैं एनिमल्स. तो फोटोसिंथेसिस इज वन केमिकल रिएक्शन. एग्जाम्पल बर्निंग ऑफ फायरवुड एंड अदर फ्यूल्स. जब भी हम लोग फायरवुड मीन्स लकड़ी को जलाते हैं, चाहे अदर फ्यूल्स मीन्स एलपीजी होगा, पेट्रोल होगा, डीजल होगा, केरोसिन होगा और कुछ भी फ्यूल्स जो जलता है जलाते हैं, तो उसमें बिल्कुल नया चीज बनता है जलने के बाद. हीट एनर्जी तो हम लोग ले लेते हैं, उसके बाद कुछ और छूटता है. जैसे फायरवुड में आपका ब्लैक मास कोल रह जाता है, तो कोल आपका बिल्कुल वुड से अलग है. डियर स्टूडेंट मीन्स वहां पे केमिकल चेंजेस हो रहा है, सो इट इज केमिकल रिएक्शंस. जैसे राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, जब भी कोई फ्रूट्स लगता है पेड़ पौधा में तो नया जैसे फल पकता है, राइपन होता है. मीन्स व्हेन दे राइपन दिस फ्रूट्स अंडरगोज द केमिकल चेंजेस. मीन्स रॉ फ्रूट अलग है और राइपन फ्रूट अलग है. सिमिलरली कुकिंग ऑफ फूड, आप लोग घर में अपने किचन में देखते होंगे खारा कैसे बनता है, चाहे करीज कैसे बनता है. जब कुकिंग करते हैं हम लोग तो फूड में जो अर्लियर था जो सब्सटेंस उसमें डाले थे एज अ रिएक्टेंट, उसमें चेंज होकर के नया चीज बनता है, वो रिएक्शंस हुआ उसमें. नेक्स्ट डाइजेशन ऑफ फूड, यू माइट हैव सीन व्हेन वी टेक द फूड एनीथिंग एल्स तो उसमें डाइजेशन होता है. तो डाइजेशन भी एक केमिकल रिएक्शन से, बिकॉज डाइजेशन होने के बाद हम लोग उस खाना से जो हम लोग खाए थे उससे हम लोग न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, एनर्जी लेते हैं, और जो वेस्ट रहता है उसको हम लोग एक्सक्रीशन जरिए से हम लोग बाहर निकाल देते हैं. फर्दर एग्जाम्पल यू कैन सी द रस्टिंग ऑफ एन आयरन. मीन्स व्हेन यू एक्सपोज आयरन इन अ मॉइस्चर तो वहां पे एक रिएक्शन होता है. यू माइट हैव सीन येलोइश और द ब्राउनिश लेयर डिपॉजिटेड ऑन द आयरन सर्फेसेस और द आयरन टूल्स एज अ रस्ट. इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं रस्टिंग. और रस्टिंग क्या है, केमिकल रिएक्शन से. उसके बाद देखो सावरिंग ऑफ मिल्क, मतलब मिल्क खट्टा हो जाता है ड्यूरिंग द समर सीजन ड्यू टू द बैक्टीरियल रिएक्शन. जब बैक्टीरिया वहां पर अटैक करता है, जब बैक्टीरिया वहां पर कुछ रिएक्शन करता है उस मिल्क में इन समर सीजन स्पेशली, तो उसका टेस्ट बदल जाता है. मतलब वहां पे केमिकल चेंजेस हुआ, केमिकल रिएक्शंस हुआ एंड मेनी मोर. सो डियर स्टूडेंट वी कैन कलेक्ट मेनी मोर एग्जांपल ऑफ द केमिकल रिएक्शंस अदर देन दिस, बट टिल अप टू हियर यू मस्ट बी क्लियर व्हाट इज मीनिंग ऑफ केमिकल रिएक्शंस और क्या रिएक्टेंट्स होते हैं. मतलब जो पार्ट लेते हैं केमिकल रिएक्शन उसको रिएक्टेंट बोलेंगे, और जो नया चीज बनता है उसको हम लोग प्रोडक्ट्स बनते हैं. एंड यू नीड टू एनलिस्ट एज अ नोट सो दैट इट कैन बी more clear while you go through the deep studies. Reactants kya hai, definition yahan pe maine likha diya. What is product you can see here, and what are the some more example of the chemical reactions.